तो गाइस देखिए आईफोन एक्सचेंज कर रहे हैं ये भाई और ये वेलकम टू माय अनदर वीडियो गाइस। तो आज मेरा वीडियो पर आपका स्वागत है। और आप लोग कैसे हैं? तो दोस्त ने हमको फ़ोन करके बुलाया, उसका कुछ काम है, वो आईफोन थोड़ा एक्सचेंज करने वाला है बोला। और उसका बाइक पर हम लोग मॉडिफाई भी करा देते हैं। बाइक कैसे दिखा दो भाई? ये बाइक पर हम लोग थोड़ा मॉडिफाई स्टिकर लोग लगाने वाला है। और भाई तो आईफोन एक्सचेंज करेगा बोला, उसका नोटेड प्रो से और आईफोन एक्सचेंज करने वाला है। तो आप लोग देखते रहिए कैसे होता है। तो अभी चलो फर्स्ट हम लोग नागालैंड गेट जाएगा, उधर से आईफोन एक्सचेंज करके बाद में आके फिर स्टिकर लोग लेने चलते। चलो चलते। तो गाइस अभी हम लोग चल जा रहा है, अभी जल्दी कर रहा है क्योंकि ये बहुत काम है। चलो देखते हैं आगे। तो गाइस हम मार्क्स लाने भूल गए थे, तो मार्क्स लेता है यहाँ से। अभी हम लोग नागालैंड गेट तरफ में है, वो रहा नागालैंड गेट उधर है। तो अभी हम लोग आईफोन एक्सचेंज करने वाले हैं। तो ये हमारा भाई फ़ोन कर रहा है वो बंदा को, तो उधर से आईफोन एक्सचेंज करते हैं। तो देखते हैं कहाँ पर है। चलो अभी हम लोग नागालैंड गेट जाने वाला है, देखते हैं। तो गाइस अभी हम लोग नागालैंड गेट पार होने वाले हैं। तो बंदा नागालैंड गेट का अंदर है बोला, तो अभी हम लोग जा रहे हैं लेने आईफोन। तो चलो जाते हैं जल्दी। वो रहा वो बंदा, उधर आईफोन है वो उसका वो भाई के पास। तो चलो देखते हैं। तो गाइस देखिए आईफोन एक्सचेंज कर रहे हैं भाई और ये। तो भाई आपका नाम क्या है? संजीव है भाई का नाम, और एक्सचेंज कर रहे हैं, आप लोग देख लीजिए। ये रहा आईफोन। तो गाइस अभी हम लोग आईफोन एक्सचेंज करके आ चुका है। आईफोन दिखा दो। ये रहा भाई, अब ये आईफोन एक्सचेंज करके आया। ये रहा आईफोन। तो
तो अभी हम लोग चलते हैं, बाइक आ चुका है। तो चलो गाइस यहाँ पर अभी बाइक का थोड़ा पार्ट्स लेने आया है। तो गाइस यहाँ से एक सामान ले लिया, इधर है इसका अंदर। अभी फिर जाके देखते हैं कैसे करना है। तो चलो बुलेट का तो पूरा प्रोफेशनल है, ये बुलेट गैरेज पे है। तो बाइक कर रहा है अभी। A few moments later. तो गाइस अभी बाइक बना के आया हम लोग, बहुत गर्म लग गया तो बाइक बना के आया। तो सोचा स्टिकर भी लगाएगा, पर स्टिकर के लिए पैसा ख़त्म हो गया, तो इसलिए सिर्फ बाइक का चक्का बनाया। तो चलो चलते हैं। ये मेरा बाइक अभी स्टिकर सब नहीं लगाया, ये भाई का काल लगाएगा बोला। चलो चलो अभी हम भी अपना घर जा रहा है। तो अब वीडियो आज के लिए इतना ही है।
गाइस अभी हम भी घर पहुंच चुका है और दोस्त भी घर में होगा। दोस्त कुछ देर बाद मुझे छोड़ा घर तक। और आज हम लोग वीडियो में बहुत कुछ देखा आप लोग। ये जो आईफोन ने एक्सचेंज किया उसका मेरा दोस्त का नोटेड प्रो से, और उसका बाइक को थोड़ा बनाया और स्टिकर लगाएगा सोचा था बाइक पर, तो पैसा इतना नहीं पहुंचा, तो नेक्स्ट टाइम लगाता है बोल। ठीक है तो गाइस आज के लिए वीडियो इतना है। और जो ये वीडियो देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब का बटन को दबा दो, उधर है लाल कलर का, जल्दी से जल्दी दबा दो। और लाइक बटन को दबाना मत भूलो। और गाइस तो कमेंट तो ज़रूर करो आप लोग कहाँ से देख रहे हैं ये वीडियो, कहाँ से देख रहे हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स पर आप लोग का जगह का नाम बता दीजिए, क्योंकि मुझे भी जानना है मेरा वीडियो कहाँ तक वायरल हो रहा है। तो चलो आज के लिए वीडियो इतना है, बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।